Sneezing more than usual. Nose blocked every morning. Eyes itchy. Yes, pollen levels have increased. Weather shift हो रहा है. Plants longer time तक flower कर रहे हैं. Air में pollen density genuinely ज़्यादा है. But सब उसी हवा में breathe कर रहे हैं. तो फिर ऐसा क्यों है कि कुछ ही लोगों को एलर्जी होती है और बाकी लोगों को वो ट्रिगर नहीं करती? Why so? Because pollen trigger है. रिएक्शन बॉडी डिसाइड करती है. अगर डाइजेशन स्लो है, अगर डेयरी और कोल्ड फूड ज्यादा है तो म्यूकस ऑलरेडी बिल्ट होता है. पॉलन आता है, रिएक्शन स्ट्रांग हो जाता है. तो क्या करें? मॉर्निंग वार्म वाटर से स्टार्ट करें. लाइट जिंजर, तुलसी, ब्लैक पेपर टी से अपना दिन शुरुआत करें. कर्ड एट नाइट अवॉइड करें. सिंपल वार्म मील्स खाएं. बाहर जाने से पहले सेसमे ऑयल के 1-2 ड्रॉप्स जो हैं वार्म करके नोज में जरूर डालें. पॉलन कंट्रोल नहीं कर सकते पर बॉडी का रिस्पॉन्स जरूर कंट्रोल कर सकते हैं. सीजन चेंज हो रहा है, रूटीन भी एडजस्ट करें. आई होप इट हेल्प्स.